फैक्ट नंबर 1, हाथी 24 घंटों में से 3 से 4 घंटे ही सोता है। फैक्ट नंबर 2, गायें आसानी से सीढ़ियाँ चढ़ सकती है मगर सीढ़ियाँ उतर नहीं सकती। फैक्ट नंबर 3, तितलियों की ज़िंदगी 3 से 4 हफ्तों की होती है मगर तितलियों की कुछ अक़साम 8 से 9 माह तक भी ज़िंदा रहती हैं। फैक्ट नंबर 4, कुत्तों की तरह मधुमक्खियों को भी बम ढूंढना सिखाया जा सकता है। फैक्ट नंबर 5, खरगोश हर रोज़ खाने में 6 से 8 घंटे खर्च कर देते हैं। फैक्ट नंबर 6, बिल्लियाँ अपनी ज़िंदगी का 66% हिस्सा सोते हुए गुजार देती हैं। फैक्ट नंबर 7, मच्छर 20 करोड़ साल पहले ज़मीन पर आए।